दोस्तों स्वागत है आपका रेल अपडेट के एक और फ्रेश एपिसोड में। उम्मीद है आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं द रेल पॉइंट यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हैं, क्योंकि आपको इसी तरीके से डेली वीडियोज मिलती रहती है। और उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, आज संडे था बट जो वीडियो है वो नहीं बन पाई आपके कमेंट रिप्लाई की, तो उसको मंडे या ट्यूसडे में करते हैं। अभी संडे को छोड़ देते हैं, तो उसकी जो पोस्ट है मैं या तो मंडे में डाल दूंगा या फिर ट्यूसडे की सुबह डाल दूंगा। और उनके जितने भी आप कमेंट है उस पोस्ट पे कर देना, वहाँ से ही जो क्वेश्चन है आपके लिए जाएंगे और आंसर दिया जाएगा। तो फिलहाल डिले हो गया है थोड़ा सा, उसके लिए आप एडजस्ट कर लेना। तो फिलहाल दोस्तों आज की जो पहली अपडेट है उसके बारे में बात कर लेते हैं रिटायरिंग रूम को लेकर। जैसे कि हम सब जानते हैं, जब से कोरोना वायरस आया है तब से जो रिटायरिंग रूम की सुविधा है वो खत्म हो चुकी है और इसकी वजह से काफ़ी लोगों को परेशानी भी आई है। तो रिटायरिंग रूम और डॉर्मेट्री दोनों को दोबारा से खोलने का जो प्लान है वो चल रहा है और किस तरीके से इसको करा जाएगा इम्प्लीमेंट, इस पर जो बातचीत है वो चल रही है। यानी किस तरीके से जो सोशल डिस्टेंसिंग है, किस तरीके से जो साफ सफाई है वो मेंटेन की जाएगी, क्योंकि कोई भी पैसेंजर आएगा और रुकेगा, उसके बाद में जब वो छोड़ेगा तो वो जो बेड है उसकी साफ सफाई किस तरीके से होगी, इन सब पर जो बात है वो चल रही है। देखते हैं क्या होता है, बट जल्द ही आपको इनकी भी जो सुविधा है वो फिर से मिलने वाली है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आती है हांसी और रोहतक रेल लाइन को लेकर। हांसी और रोहतक रेल लाइन का जो काम था वो रुक गया था लॉकडाउन की वजह से, बट फिर से जो काम है वो शुरू हो चुका है। तो ये काफ़ी अच्छी बात सामने निकल कर आती है। फाइनली इस सेक्शन पर भी जो काम है वो शुरू हो चुका है। एक नया ट्रैक बनाया जा रहा है जिसके चलते जो काम है वो किया जा रहा था। तो आप देख सकते हैं इमेज में भी किस तरीके से जो काम है वो किया जा रहा है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आती है गुड्स ट्रेन को लेकर। जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारा जो भारतीय रेलवे है वो बहुत ज़्यादा कमाता है, यानी कि जो माल ढुलाई है उसी से जो भारतीय रेलवे है उसकी इनकम होती है। तो भारतीय रेलवे ने एक नया प्लान निकाला है और वो ये है कि कोई भी जो व्यापारी है वो अगर लगातार 3 साल का अगर एक किस्म से सब्सक्रिप्शन मान सकते हैं, तो 3 साल तक वो अगर लगातार जो रेलवेज की माल ढुलाई का साधन बने, माल ढुलाई को यूज़ करेगा, तो उसको 30% तक जो फायदा है वो मिलेगा। तो 30% का जो बेनिफिट है वो रेलवेज देने वाला है अगर 3 साल तक वो भारतीय रेलवे को यूज़ करेगा। तो ये जो एक नई स्ट्रेटेजी निकल कर आती है, काफ़ी अच्छी बात है। इस तरीके से जो मतलब नए नए तरीके हैं रेलवेज अपना रहा है, जिसके चलते रेलवेज को भी जो काफ़ी ज़्यादा फायदा है वो हो रहा है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं 02511 और 02512, जो कि गोरखपुर और तिरुवनंतपुरम के बीच चलने वाली एक स्पेशल ट्रेन है। तो ये जो ट्रेन है ये आपको 23 अक्टूबर से LHB कोचों के साथ देखने को मिल जाएगी। तो फाइनली इसमें भी जो LHB कोच है वो लगाए जा रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको जो फायदा है वो मिलेगा, यानी कि आप इजीली एक तो टेंशन फ्री हो जाएंगे कि भी जो ट्रेन है अगर वो डिरेल होती भी है धोखे से, वैसे होगा नहीं पर हो जाती है कभी कभी, तो उस कंडीशन में कोच एक के ऊपर एक नहीं चढ़ेंगे। साथ ही साथ LHB कोच हल्के होते हैं जिसके चलते रेलवे को फायदा होता है और कैपेबल होते हैं। भले जो सेक्शन है वो आपका ना हो कैपेबल स्पीड के, पर जो LHB कोच है वो तो कैपेबल होता है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनके चलते आपको जो फायदा है वो मिलने वाला, जो एक काफ़ी अच्छी बात हम कह सकते हैं। LHBफिकेशन काफ़ी ठीक रफ्तार से चल रहा है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं आती है कुछ और ट्रेन को ही लेकर। अभी रेलवेज कहता है कि भाई जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका जो अप्रूवल है वो मिलना रह गया है। अगर सेंट्रल रेलवेज वो सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल दे देता है तो वो 1 दिसंबर से प्लानिंग चल रही है कि 1 दिसंबर से सारी ट्रेनों को दोबारा से चला दिया जाए। तो 1 दिसंबर से अगर सारी ट्रेन दोबारा चलेंगी तो सभी की सभी को जीरो बेस्ड टाइम टेबल के अनुसार ही चलाया जाएगा, जिसके चलते हम सब जानते हैं बहुत सारी ट्रेनें गायब हो जाएंगी हमारे टाइम टेबल से। बट फिलहाल इससे ये पता लगता है रेलवेज ने पूरी तैयारी कर ली है सारी ट्रेन चलाने की। तो देखते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट का क्या डिसीजन निकल कर आता है। क्या कुछ इस तरीके से जैसे ट्रेनें चल रही हैं वैसी ही चलेंगी या फिर हमें सारी ट्रेनें देखने को मिलेंगी। हालांकि जितनी भी ट्रेनें चलेंगी सब चलेंगी स्पेशल नंबर के साथ ही, ये बात कंफर्म है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आती है हावड़ा राजधानी को लेकर। हावड़ा राजधानी जो कि नई दिल्ली और हावड़ा के बीच में चलती है, तो ये जो ट्रेन है ये अब 6 दिन जाएगी बाया धनबाद और 1 ही दिन जाएगी बाया पटना होकर। तो रविवार के दिन ये जाएगी बाया पटना और बाकी के जो 6 दिन है ये जाएगी बाया धनबाद। तो आप इस बात का जो ध्यान है वो रख सकते हैं। पटना के लिए सिर्फ
एक दिन को ही ये कनेक्टिविटी देगी और बाकी दिन ये धनबाद को जो कनेक्टिविटी है वो देने वाली है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं, आती है बहादुरगढ़ रेलवे स्टेशन से लेकर बहादुरगढ़ रेलवे स्टेशन पर जो फुट ओवर ब्रिज है वो बनाया जा रहा है और ये भी जो था इसका काम पहले से चल रहा था, लेकिन लॉकडाउन लगा जिसके चलते इसका जो काम था वो रुक गया, बट फाइनली अभी जो इसका काम है वो दोबारा से शुरू कर दिया गया है। जल्दी बताया जाता है आने वाले 2 महीनों में इसको पूरा कर लिया जाएगा। अगर ऐसा होगा मुझे लगता है आपको नए साल पर यहाँ पर जो FOB है उसकी जो सुविधा है वो देखने को मिल जाएगी। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं मुजफ्फरपुर जंक्शन से लेकर मुजफ्फरपुर जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर जो वॉशेबल एप्रन है उसके बनाने का जो काम है वो जल्दी शुरू किया जाएगा। इसके लिए जो प्लानिंग है वो चल रही है और आपको ये कुछ ही समय में होता हुआ भी दिख जाएगा। बताया था 45 डेज का जो ब्लॉक है वो लिया जाएगा, यानी कि प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर 45 डेज तक कोई भी ट्रेन नहीं आएगी जब भी ये काम शुरू होगा। तो ये जो अपडेट है वो निकल कर आती है। कुछ ट्रेनों के जो प्लेटफॉर्म है बदले जाएंगे, जाहिर सी बात है जो भी बदले जाएंगे वो तो मैं आपको आने वाली समय में यानी कि जो अपडेटें आएंगी उसमें मैं आपको बता ही दूंगा। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं लखनऊ तेजस को लेकर। लखनऊ तेजस चल चुकी है, अहमदाबाद तेजस भी चल चुकी है, दोनों ही तेजस चल चुकी है जो कि IRCTC ऑपरेट करता है। तो लखनऊ तेजस में पहले दिन 128 पैसेंजर्स ने जो यात्रा है वो की है, जो कि आप जानते हैं 128 ऑलरेडी वैसे ही बहुत कम लोग ट्रैवल कर रहे हैं और चूंकि IRCTC काफ़ी अच्छे जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसको मेंटेन कर रहा है, जिसके चलते आप जानते हैं कम पैसेंजर्स के जो टिकट है वो किए गए हैं, जिसके चलते बस 128 यात्रियों ने ही पहले रन पर ट्रैवल किया है। हालांकि पहले दिन WAP7 ही देखने को मिला। सब लोगों ने सोचा था कि WAP5 देखने को मिलेगा तेजस लिवरी का, बट वो नहीं मिला, तो मतलब अच्छा नहीं लगा लोगों को। लेकिन देखते हैं कब हमें वो WAP5 देखने को मिलेगा। हालांकि वो गाजियाबाद साइड को पहुंच चुका है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आती है पैसेंजर ट्रेनों को लेकर। और पैसेंजर ट्रेनें देखने को मिल जाएंगी आपको पटना और गया के बीच में। 2 पैसेंजर ट्रेन की जो सर्विस है वो गया और पटना के बीच में शुरू की गई है, जिनकी जो जानकारी लिख दी है मैंने डिस्क्रिप्शन में। तो फिलहाल ये आज 18 अक्टूबर से शुरू हो चुकी है। आप जानते हैं ये सब क्यों किया जा रहा है, हालांकि अच्छी बात है किया तो जा रहा है, जिससे कि लोगों को जो फायदा है वो मिल रहा है। तो पैसेंजर ट्रेनों की जो कनेक्टिविटी है वो यहाँ पर भी मिल गई है। अब देखते हैं बाकी सब जगह भी हमें कब जो पैसेंजर ट्रेनें हैं वो देखने को मिलेंगी। काफ़ी समय से लोगों को इंतजार है, काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहते हैं लोग इन सब पैसेंजर ट्रेनों पर और देखते हैं कब हमें ये फाइनली देखने को मिलेंगी। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं देहरादून मेट्रो को लेकर। देहरादून में मेट्रो का प्लान बहुत समय से चल रहा था और काफ़ी बार इसकी जो प्रोजेक्ट है वो बनाकर भी दिया कि देहरादून से हरिद्वार और ऋषिकेश इन तीनों को कनेक्ट किया जाए और मेट्रो के माध्यम से ये किया जाए। तो फिलहाल अभी फिर से एक बार जो इसको भेजा गया है कि भाई इसको अप्रूव किया जाए। तो पहले फेज में आपको हरिद्वार और ऋषिकेश के बीच में जो मेट्रो है वो देखने को मिलेगी, उसके बाद में ऋषिकेश से कनेक्ट किया जाएगा देहरादून तक मेट्रो को। तो अगर ऐसा कर दिया जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात होगी। हालांकि मैंने आपको बताया भी था कि देहरादून और हरिद्वार के बीच में डबलिंग भी की जाएगी, उसके चलते जो बजट है वो भी इशू किया गया है। तो काफ़ी कुछ किया जा रहा है जो कि बहुत ठीक है, क्योंकि देहरादून कैपिटल है, जो कि मतलब यहाँ पर इतना कुछ होना भी ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा लोग आते हैं। जितने ज़्यादा लोग आएंगे उनको अच्छा तरीके से सब कुछ मिलना चाहिए, अदरवाइज़ प्रॉब्लम हो जाएंगी। तो ये एक मतलब अच्छा ही स्टेप हम कह सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं जमालपुर से लेकर जमालपुर जंक्शन पर एक और नया जो प्लेटफॉर्म है वो बनेगा और ये जो प्लेटफॉर्म है ये सिर्फ 12 कोच की ट्रेनों को कैपेबल होगा, यानी कि 12 कोच की ट्रेन से ज़्यादा ये नहीं ले पाएगा। तो इसकी जो लंबाई है वो कम रहेगी। तो इसको इसलिए बनाया जा रहा है जिसके चलते जो पैसेंजर ट्रेनें हैं उनका जो संचालन है वो ठीक तरीके से किया जा सके। तो ये जो अपडेट है वो निकल कर आती है, देखते हैं कब तक बनता हुआ दिखेगा। हालांकि इसकी जो शुरुआती प्लानिंग है वो कंप्लीट कर ली गई है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आते हैं रेलवे हॉस्पिटल मुरादाबाद से लेकर। रेलवे हॉस्पिटल जो कि मुरादाबाद डिवीजन में बना हुआ है, तो यहाँ पर एक 100 साल की बुजुर्ग महिला जिनको कोरोना हो गया था वो ठीक होकर चली गई है। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है, उनकी इम्यूनिटी भी अच्छी थी और साथ ही जो डॉक्टर्स थे उन्होंने भी बिल्कुल अच्छे से वर्क किया, जिसके चलते ये सब कुछ पॉसिबल हो पाया। तो उनको एक अच्छे तरीके से जो विदाई है वो दी गई है। तो ये काफ़ी अच्छी बात सामने निकल कर आती है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते आती है धारवाड़ से लेकर। धारवाड़ पर भी जो इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम है उसको इनॉग्रेट कर दिया गया है। तो यहाँ पर अब और अच्छी तरीके से जो ट्रेनों को मैनेज है वो किया जा सकेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात सामने निकल कर आती है। दोस्तों आज की जो फाइनल अपडेट है उसके बारे में बात करते आती है साउथ वेस्टर्न रेलवे से लेकर। साउथ वेस्टर्न रेलवे में आपको कुछ और जो स्पेशल ट्रेनें हैं वो देखने को मिल जाएंगी। बेसिकली ये सब वही ट्रेन है जो मैंने आपको बताई थी, फेस्टिवल ट्रेन। तो साउथ वेस्टर्न रेलवे में जो ट्रेनें चलेंगी ये सब मैंने आपको फोटो में दिखाई रहा हूँ, ये सब ट्रेनें हैं, आप इनको देख सकते हैं, ये आपको देखने को मिल जाएंगी। तो फाइनली दोस्तों ये थी आज सभी अपडेट। आपको कैसी लगी ये वीडियो मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर ऑल ऑफ यू।